दो साल से कम उम्र और टोडलर्स यानी घुटने के बल चलने वाले बच्चों के लिए जज्बाती तरबियत के बारे में तजावीज हम सब जज्बात के साथ पैदा हुए हैं अपने बच्चे पर तवज्जो देने अपने बच्चे के जज्बात को समझना और कबूल करना और बेबी के इमोशन कोच बनकर वाले पैदाइश से ही अपने बच्चे की जिस्मानी और जहनी सेहत में मुआवनत कर सकते हैं बच्चों की जबानी सलाहियतें महदूद होती हैं उनके जज्बात का जवाब देने में आपकी मदद के लिए यहाँ तीन तजावीज हैं। तवज्जो रखें, अपने बच्चे और खुद दोनों के जज्बात और हालतों में होने वाली तब्दीलियों पर तवज्जो दें, नज़रिया तब्दील करें समझने वाले बने और अपने बच्चे से रबते के मौके से फायदा उठाएं, हमदर्दी समझने का मुजाहरा करें आइए एक नज़र डालते हैं कि वन बच्चों के जज्बात का क्या जवाब दे सकते हैं बच्चों और टोडलर्स के जज्बात का जवाब देने के बारे में तजावीज चार माह का बच्चा खिलौना अपने मुंह में डालता है घरेलू मुलाजिमा ये देखते ही खिलौना छीन लेती है और बच्चे से कहती है कि चीजें अपने मुंह में ना डालो नहीं नहीं मम की तवज्जो बच्चे की तरफ है और देखती है कि वो क्यों रो रहा है तो वो मददगार को नसीहत करती है मैं जानती हूँ कि आपको फिक्र है कि ये खिलौना गंदा है लेकिन अगर आप अपना नुक़ नजर तब्दील करें, इस मरहले पर इसे चीजें मुँह में डालना पसंद है और इसका खिलौना छीन लेना यकीन इसे नाराज कर देगा आइए खिलौने के बजाय इसे साफ टीदर यानी नर्म चबाने वाली चीज दे मम आहिस्ता से बेबी को उठाती है और हमदर्दी के इजहार के लिए उसके तासुरात की नकल करती है उसके बाद मुलाजिमा बेबी को एक साफ टीदर देती है और बच्चा फिर मुस्कुराने लगता है आइए एक और मंजरनामे पर एक नज़र डालते हैं डैड काम से घर लौटता है और मम बच्चा इसके हवाले करती है डैड पुरजोश है लेकिन बच्चा रोना शुरू कर देता है डैड अपने और बच्चे के एहसास और जरूरियात पर तवज्जो देता है और सोचता है मैं थोड़ा मायूस हूँ वो मेरे साथ नहीं रहना चाहता लेकिन नौ माह के बच्चे का अपनी माँ से अलहदगी से डरना मामूल की बात है जब मैं अपना नुक़ नज़र तब्दील करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि इस वक्त उसके साथ रहना जब वो नाखुश होता है उससे जुड़ने का एक लम्हा भी हो सकता है फिर डैड नरमी से बच्चे को थपकता है और ये कहकर हमदर्दी का इजहार करता है ओहो तुम्हे मम्मी की कमी महसूस हो रही है ना अच्छा चलो अब मम्मी को ढूंढते हैं तो डैड बेबी को उठा कर ले जाता है और दोनों किचन के बाहर से मम को देखते हैं बेबी आहिस्ता आहिस्ता रोना बंद कर देता है जब आपका बच्चा खुश हो आप ये तजावीज भी इस्तेमाल कर सकते हैं आइए एक नज़र डालते हैं दादी रात के खाने की तैयारी में मसरूफ हैं। जब उनका 18 माह का पोता अपने हाथ में खिलौना लेकर उसे अपने साथ खेलने की कोशिश करता है दादी जान। दादी तवज्जो रखती हैं और जानती है कि उसका पोता उसके साथ खेलना चाहता है लेकिन वो पहले खाना पकाना चाहती है दादी अपना नुकता नज़र बदलती हैं और उसे एहसास है कि उसका पोता नहीं समझ रहा वो अब मसरूफ है लेकिन वो सिर्फ ये चाहता है कि कोई उसके साथ हो लिहाजा दादी हमदर्दी का इजहार करती हैं और कहती हैं, तुम खुश हो और तुम दादी के साथ खेलना चाहते हो अगर तुम यहाँ किचन के बिल्कुल बाहर बैठो तो कैसा रहेगा ताकि मैं तुम्हें खेलता देख सकूँ फिर खाना पकाने के बाद मैं आपके साथ खेलूँगी लड़का दादी को अपने साथ महसूस करता है और दादी की नज़रों में रहते हुए बच्चा दरवाजे के बाहर खुशी से खेलता है जबकि इस दौरान वो जहनी सुकून के साथ खाना पकाना जारी रख सकती हैं। जब आपका बच्चा जज्बाती हो रहा हो तो तवज्जो दें और अपने बच्चे की जज्बाती तब्दीलियों पर तवज्जो रखें, नज़रिया तब्दील करें और अपने आप को याद दिलाए ये आपके बच्चे से जुड़ने का मौका है फिर उसके तहफ़ के एहसास को फ़रोग देने के लिए हमदर्दी का इजहार करें और अपने बच्चे के साथ अपने ताल्लुक बेहतर बनाए बच्चों की समाजी जज्बाती नशोनुमा के बारे में और प्री स्कूल के बच्चों के जज्बात का जवाब देने के बारे में मजीद जानने के लिए ऐसा साथ और अहमियत रखते हैं और इमोशन कोचिंग के पाँच मराहल पर वीडियोस देखें इमोशन कोचिंग के बारे में मजीद समझने के लिए बरा करम डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की फैमिली हेल्थ सर्विस की वेबसाइट www.fhs.gov.hk पर तशरीफ लाएं और मुत्ल पैम्फलेट से रुजू करें ये वीडियो डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की फैमिली हेल्थ सर्विस की तरफ से तैयार की गई है